हेलो एंड वेलकम एवरीवन। तो आज जो मैं प्रोडक्ट लेके आया हूँ वो है डाबर का हनी टच, जो कि एक हर्बल कफ रेमेडी है। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चलिए डाबर हनी टच, जो कि एक हर्बल कफ रेमेडी है, उसका रिव्यू शुरू करते हैं। तो बेसिकली डाबर एक फेमस ब्रांड है, काफ़ी पुराना ब्रांड है इंडिया में, जो बेसिकली हर्बल प्रोडक्ट बनाता है। तो ये हनी टच एक कफ रेमेडी है जो कि दावा करती है फास्ट रिलीफ देगी और नॉन ड्राउजी फॉर्मूला है, तो इसको लेके आपको नींद नहीं आएगी। ये एक हनी बेस्ड आयुर्वेदिक सिरप है जिसके अंदर तुलसी, मुलेठी, बनफसा और जैसे आयुर्वेदिक और नेचुरल प्रोडक्ट मौजूद हैं। तो जैसा कि आप प्रोडक्ट पे देख पा रहे हैं, इसके अंदर एक फ्री सिप सैशे है जो कि 4 ग्राम का है और 7 रुपये उसकी प्राइस है। इसके बारे में मैं अलग से एक वीडियो बनाऊंगा, उसमें आपको इसके बारे में बताऊंगा। तो अभी जो ये प्रोडक्ट है ये मार्केट में इजीली अवेलेबल है, आप इसे ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों मोड से परचेज कर सकते हैं। ऑनलाइन ये 1 mg नेटमेट्स और फार्मा इजी पे अवेलेबल है, और ऑफलाइन तो ये किसी भी फार्मास्यूटिकल शॉप पे विदाउट प्रिस्क्रिप्शन ऑफ फिजिशियन मिल सकता है। जैसा कि दावा करते हैं क्लिनिकली फास्ट रिलीफ टेस्टेड है, तो ये आपके खांसी और आपके कोल्ड पे फास्टली एक्ट करेगा और आपकी जो इन्फेक्शन है उसको दूर करेगा कम्प्लीटली। चलिए मैं आपको बताता हूँ डाबर हनी टच, जो कि एक कफ सिरप है, उसके बारे में बताता हूँ मैं आपको कि किस क्वांटिटी में आपको इसको किस क्वांटिटी में अवेलेबल है, किस प्राइस में अवेलेबल है और किस डोसेज में लेना है। तो पहले मैं आपको डोसेज बताता हूँ। तो चिल्ड्रन में ये 1 टेबल स्पून लेना है 5 ml की क्वांटिटी में, जो कि 3 से 4 बार देना है आपको दिन में। अडल्ट में 2 टेबल स्पून है, सॉरी टी-स्पून है, जो कि 10 ml की क्वांटिटी लेनी है और 3 से 4 टाइम लेना है दिन के अंदर। या फिर आपका जो फिजिशियन है जिसने आपको सजेस्ट किया उसने उसके अकॉर्डिंग आप इससे पूछ के ले सकते हैं। इसको लेने से पहले आपको इसे अच्छे से शेक करना है, इसमें लिखा हुआ है शेक वेल बिफोर यूज़, और आपको इसको स्टोर करना है कूल और ड्राई प्लेस पे और सनलाइट से दूर रखना है। बेसिकली ये जो सिरप हो गए, टैबलेट्स होती हैं, इनको सनलाइट से दूर रखने के लिए इसलिए बोला जाता है कि किसी टाइप का रिएक्शन ना हो, किसी टाइप का ये केमिकल रिएक्शन ना हो, और इससे जो मेडिसिन है उसका जो फ़ायदा है कम्प्लीटली आपको मिले, और किसी टाइप का उसमें कोई केमिकल रिएक्शन होके वो प्रोडक्ट कुछ और ना बन जाए जिससे आपकी बॉडी को नुकसान हो, इसलिए दूर रखने के लिए बोला जाता है। क्वांटिटी की बात कर लेते हैं, जो कि ये 100 वॉल्यूम जैसा कि प्रोडक्ट के ऊपर देख पा रहे हैं, और जो प्राइस अवेलेबल है वो 85 रुपीज़ है, जैसा कि आप प्रोडक्ट पे देख पा रहे हैं। इसके अंदर जो नेचुरल तत्व मौजूद हैं वो है हनी, जो कि रिलीव करता है आपकी जो थ्रोट इरिटेशन होगी और कफ से रिलीव करता है। तो अगर आपको बलगम बार बार आ रही है और आपकी थ्रोट में इरिटेशन हो रही है तो आप इस प्रोडक्ट का यूज़ कर सकते हैं, जिसमें हनी है, जिससे आपको फ़ायदा मिलेगा। तुलसी की बात कर ले तो एंटी ट्यूसिव है, जो भी छोटे मोटे इन्फेक्शंस हैं आप अगर रेगुलर यूज़ करेंगे तो आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। तुलसी बेसिकली एक एंटी एलर्जिक और एंटीबायोटिक का काम करती है, जो कि काफ़ी फ़ायदेमंद रहती है। मुलेठी है, इसके अंदर जो सोर थ्रोट होती है उससे आपको रिलीव करती है। आपके जो गले में, थ्रोट में आपको खुजली होती है या इरिटेशन होती है तो उसको दूर करती है। सुंठी है इसके अंदर, जो बेसिकली आपका कफ से रिलीव करती है। बनफसा है, जो कि आपके इन्फेक्शन जो गले में हो जाता है, किसी भी बैक्टीरियल या वायरल इन्फेक्शन हो उसकी वजह से आपको थ्रोट में इरिटेशन होती है, तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। नीचे इसमें सब बताया गया कि क्या क्या इसमें और चीज़ों का इस्तेमाल हुआ है। तो पहली बात ये अल्कोहल फ्री है और आयुर्वेदिक मेडिसिन है, जैसा कि दावा कर रहा है हनीटास, तो किसी टाइप के साइड इफ़ेक्ट होने की कोई चांस नहीं है, और इसको लेने के बाद आपको नींद भी नहीं आएगी। तो मैं आपको बताता हूँ इस प्रोडक्ट को सच में ये आपको फास्ट रिलीफ देगा या आपको बेनिफिट देगा। तो मैं सजेस्ट करूँगा कि आप इसे छोटे मोटे कोल्ड या फ्लू या हल्के कफ में लीजिए तो आपको फ़ायदेमंद रहेगा। अगर आपको
वायरल इन्फेक्शन है या कोई बैक्टीरियल इन्फेक्शन है तो आप इसका इस्तेमाल करेंगे, बट उसका फ़ायदा होने में इसको काफ़ी टाइम लगेगा। तो मैं सजेस्ट करूँगा कि इसका इस्तेमाल उस टाइम पे ना करके, जब इन्फेक्शन ठीक हो रहा हो, काफ़ी आपको मेडिसिन से फ़ायदा मिल गया हो, तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। नॉन ड्राउजी है, सबसे अच्छी चीज़ की ये है। और फास्ट रिलीफ जो ये दावा करते हैं, फास्ट रिलीफ, ऐसा तो कोई फास्ट रिलीफ नहीं दे रहा है, टाइम लगता है, बिल्कुल टाइम लगता है। तो मैं इस प्रोडक्ट को जो रेट करूँगा वो 3/5 करूँगा। पहली बात, इस प्रोडक्ट को यूज़ करने के बाद आपको नींद नहीं आएगी, ये अच्छी चीज़ है। दूसरी चीज़ ये है कि एक नेचुरल फार्मूला है, नेचुरल कफ रेमेडी है, किसी टाइप के केमिकल्स का यूज़ नहीं हुआ है। तीसरी चीज़, इसमें किसी टाइप के अल्कोहल का यूज़ नहीं हुआ है, आपको नींद नहीं आएगी बिल्कुल। और इसमें तुलसी मुलेठी जैसे नेचुरल प्रोडक्ट हैं, तो उसके और हेल्थ बेनिफिट्स भी होते हैं। जो उसकी खामियां हैं वो ये है कि आपको फास्ट रिलीफ नहीं देगा किसी टाइप का। अगर कोई इन्फेक्शन आपको बैक्टीरियल है, वायरल है, तो उसमें फ़ायदेमंद नहीं है। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप इस प्रोडक्ट को नॉर्मल कोल्ड एंड फ्लू में ही लें, या हल्का कफ है तभी लें। अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है हनी टस्ट के रिगार्डिंग, तो आप प्लीज़ कमेंट में मेंशन कीजिए। मैं उस कमेंट को पढ़ के एज सून एज पॉसिबल आपके कमेंट का रिप्लाई देने का पूरा ट्राई करूँगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। थैंक यू सो मच। हैव अ नाइस डे।